और मैं इनके काम से संतुष्ट हूँ। इन्होंने काम अच्छा किया, मेरी गाड़ी एकदम ओके है। दोस्तों आपका एक बार फिर स्वागत है IBH रॉयल बुलेट में। मैं आपके लिए लाया हूँ एक थंडरबर्ड की वीडियो जो बहुत ही ज़्यादा पोल्यूशन कर रही है, ऑयल उठाती है और इंजन ऑयल कम होता है उसका। आपको बताऊँगा मैं क्या दिक्कत है उसमें, क्या प्रॉब्लम है। तो आप मेरी वीडियो ध्यान से देखिए, पूरी देखना, फिर आपको इसके मामले में बहुत नॉलेज मिलेगी। तो मैं दिखाता हूँ आपको, देखिए अब आप कैसे करता हूँ मैं इसका काम गाड़ी का। पिस्टन के ऊपर, और ये सारा इंजन ऑयल है जो कि पिस्टन खींच लेता है और सीधा साइलेंसर से निकाल देता है। जो गाड़ी का ऑयल खत्म होने लगेगा, इससे इंजन भी बहुत जल्दी पीटता है। ये देखो पिस्टन, नया पिस्टन आ चुका है, बोर हो गए। ये पुराना पिस्टन है, ये देखो कितना ख़राब हो रहा है, पूरा कीट ही कीट में हो रहा है। ये देखो नए पिस्टन और पुराने पिस्टन में कितना फर्क है। ये नया पिस्टन तो बिल्कुल क्लीन हो रहा है।
ये एक छोटी सी चीज़ है, ये कोई ध्यान नहीं देता ना कोई बताता है। ये देखो रिंग के मुंह, ऑयल रिंग के मुंह तो इधर रखना चाहिए पीछे की तरफ, और ये जो कंप्रेसर रिंग होती है ऊपर वाली अपने दोनों, एक का इस तरफ और एक का इस तरफ रखना चाहिए, एक का इधर और एक का इधर। सिलेंडर में ऑयल इसलिए लगा रहा हूँ ताकि रिंगें आराम से बैठ जाएं, टाइट ना हो ना फंसे। और अब इस सिलेंडर को बिठा रहा हूँ, और सिलेंडर बिठाते हुए हमेशा ध्यान रखें कि रिंग के मुंह ना घूमे, इसके मुंह जहाँ अपन ने सेट करें वहीं रहें। इसकी वायरिंग में थोड़ी मिस्टेक आ रही है, और वायरिंग चेक करता हूँ मैं। इसकी वायरिंग गड़बड़ कर रही थी, करने पी रही थी गाड़ी, इसके 2 तार गड़बड़ हो रहे हैं, वो सही करके मैं लगाता हूँ, इसे पैक करता हूँ। किसी ने टंकी के नीचे दबा दी थी वायरिंग, तो इसलिए थोड़ी दिक्कत आ गई। अब मैं कंप्लीट करके लगा दूँगा, फिर दिक्कत ख़त्म कर देंगे वायरिंग की। दोस्तों ये हमारे पास यामिन भाई आए अलीगढ़ से गाड़ी सही कराने के लिए, और इनकी गाड़ी में बहुत दिक्कत होती है। आपको मैंने सुबह से दिखाया क्या क्या काम करा मैंने। अब आप इनसे पूछिए आपको इनोवा कैसी लगी, बताइए जी। यामिन भाई बताइए आपको कैसी लगी। मुझे अच्छी लगी और इनका काम एकदम संतुष्ट है। थोड़ा तेज आराम से गाड़ी करते हैं, ये सुकून के साथ करते हैं, इत्मीनान के साथ करते हैं, कस्टमर को एकदम संतुष्ट करते हैं। और
मैं इनके काम से संतुष्ट हूँ। इन्होंने काम अच्छा किया। मेरी गाड़ी एकदम ओके है। तो आप वाली गाड़ी अभी जा रहे हैं? नहीं, मैं सुबह निकलूँगा। अच्छा, आप चलिए।